रहमान रहीम जाहिदा टोंडा सर्विस भावलपुर तो। हाँ जी दोस्तों की हाल है जी? ठीक है दोस्तों, अज तुहानूं असीं दसांगे कि मोटरसाइकिल का जिहड़ा इंजन आयल खत्म होने तो बाद जिहड़ी मोटरसाइकिल की जिहड़ी डैमेज है ना बिल्कुल खत्म हो जाती है। मोटरसाइकिल के इंजन आयल कभी भी मोटरसाइकिल के इंजन के खत्म नहीं होना चाहिए। मोटरसाइकिल का जो इंजन आयल खत्म हो जाता है, मोटरसाइकिल की जी डैमेज है ना रिंग पिस्टन जल्दी खत्म हो जाते बिल्कुल उड़ जाते हैं। मोटरसाइकिल का मोबाइल टाइम के नाल बदलना चाहिए। कस्टमर ने मोटरसाइकिल का मोबाइल टाइम से चेंज नहीं किया, जिसकी वजह तो मोटरसाइकिल की जी डैमेज है ना रिंग पिस्टन और वाल खत्म हो गया तो काफ़ी सारा उसका नुकसान हो गया कस्टमर का। तो उन्हें मोबाइल टाइम से नहीं बदलाया सी, टाइम से मोबाइल अगर चेंज करवाता तो मोटरसाइकिल के रिंग पिस्टन और डैमेज चैन बच जाती। दोस्तों ये देखो, ये डैमेज चैन आ, ये रबड़ आ, ये टैमिंग रूले जिन्होंने कहते असी, ये भी बिल्कुल हार्ड हो पे, खुश चलन के नाल बिल्कुल खत्म हो गए आ, आवाज़ करते सी ये दोनों रूले। तो असी जो भी ये मोटरसाइकिल की होर टैमिंग चैन पावांगे तो DID कंपनी की जापानी टैमिंग चैन पावांगे, उन्हें इंशाल्लाह ये कभी आवाज़ नहीं करेगी और चलेगी भी सही। दोस्तों ये बहुत ज़बरदस्त, इसकी क्वालिटी भी बहुत ज़बरदस्त आ और चलती भी बहुत ज़बरदस्त आ। तो असी हुण ये पावांगे और मोबाइल और रिंग सिस्टम असी चेंज करांगे। दोस्तों दसन का मकसद साड़ा यह है कि जो भी थोड़ी मोटरसाइकिल का मोबाइल का टाइम 1000 किलोमीटर तो बाद लाजमी चेंज कराया करो। अगर मोबाइल तुसीं बार बार चैक कराया करो, 2 या 3 दिन तो बाद मोबाइल की कंडीशन लाजमी गेज खोल के देखा करो। अगर मोबाइल की कंडीशन खत्म आ, मोबाइल खत्म आ तो फौरन उन मोबाइल में चेंज करो। तो मोबाइल 1000 किलोमीटर तो ज़्यादा नहीं चलाना चाहिए। तो मोबाइल के नाल इंजन की लाइफ बहुत ज़्यादा अच्छी होंगी है। तो मोबाइल अगर सही है तो इंजन भी बिल्कुल ठीक है। मोबाइल अगर इंजन जो खत्म हो जाता तो बहुत सारिया ऐसी चीज़ां जी इंजन दी खत्म हो जांदियां फौरन मोबाइल से जड़ियाँ चलती होंदियां। दोस्तों यही इसलिए असीं तुहानूं दस रहे हैं कि तुहानूं आगाह कर रहे हैं कि दोस्तों कि थोड़े मोटरसाइकिल की जी हाँ जी दोस्तों, अपने मोटरसाइकिल की तुसीं लाइफ अच्छी चाहते हो तो मोटरसाइकिल का जोड़ा इंजन आयल आ 1000 किलोमीटर तो बाद लाजमी चेंज कराया करो। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना और सबसक्राइब करना और अपन दुआवें याद रखना। सब तो एंड ते असीं इक्को ही नारा लावांगे, पाक आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।